अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने फ़मान में रखे, आपको शादाबाद रखे। तो आज का व्लॉग करते हैं शुरू। हालिया मानसून के बारिश स्टार्ट होने के बाद जो है कि 2-3 दिन से लगातार बारिशें होने के बायस जो है कि आपको गाँव के सूरत हाल दिखाएँगे कि माहौल किस तरह का है, मौसम कैसा है और बारिशों के बाद जो है कि गाँव का सिचुएशन किस तरह से होता है। तो चलें आपको दिखाते हैं जी। 2 दिन के बारिश के बाद मनाजिर। 2 दिन के बारिश के बाद ये मनाजिर देखे गाँव का। और कल मैं गाँव आया था शहर से, तो आज जो है कि आपको पूरा व्लॉग जो है कि बारिशों के बाद गांव के सूरत हाल के बारे में आपको बताएंगे इसमें जी। तो ये सूरत हाल बारिशों के बाद जो है कि ये छोटा सा जो वाटर कोरस है, इसकी ये साइड वाली दीवार गिर चुकी है जी, ये देखें। तो अभी ये सफाई कर रहे हैं, किसान आए हुए हैं जी सफाई करें यहाँ पे, ये देखें जी। ये देखें जी पानी, ओए होए होए। और ये देखें जी चौक, लिंक चौक पे देखें कितना बारिश का पानी जो है कि जमा हो चुका है। यहाँ से देखें वाटर कोर्स को दरारें पड़ चुकी हैं। और अभी आपको नहर का सिचुएशन दिखाएंगे कि वो उसका क्या सूरत हाल है। ये देखें जी, ये हैं जी टॉप से, ये फ्रंट साइड वाला ऐसा है, यहाँ पे पानी ज़्यादा है और इधर से जो है कि बंद करके इधर साइड पानी कम कर दिया गया है। ये देखें जी, और सामने गांव देखें, ये वाइट देखें क्या नज़र आ रहा है जी, ये पानी। और यहाँ से ये देखें जी इस साइड पानी कम है, क्योंकि काफ़ी इधर वाटर कोर्स वगैरह जो है कि टूटने के बायस जो है कि पानी को कम कर दिया गया है। और ये जो इन्होंने 2 लगाए, ये गलती से लगाए, इसमें जो है ना इन्होंने गोल दायरा बना के छोड़ दिया, क्योंकि इसको सुखाने के लिए जब न्यू चीज़ बनती है सीमेंट की तो पानी उसमें लगाते हैं ताकि मजबूत हो। उन्होंने उसको ख़त्म नहीं किया, तो यहाँ से जो है ना ये टूटने के चांसेस हैं। ये देखें जी, करीब से भी आपको दिखाऊंगा। और ये पानी देखें जी, जो है कि ज़ोहर की अज़ान स्टार्ट हो चुकी हैं, तो नमाज से ज़ोहर भी अदा करेंगे। यहाँ पे देखें ये सही है, ये गलत इन्होंने किया है, क्योंकि इसमें पानी जमा हो के ये देखें यहाँ से नीचे चला गया और दरारें पड़ चुकी है। ये इसको ख़तरा है, कभी किसी भी टाइम ये गिर सकता है। ये देखें कैसे ऊपर है, ये देखें। और आगे तो बहुत ही बड़ा नुकसान होने वाला है। तो ये ऊपर है, ये सही किया इन्होंने, ये सही किया। मिट्टी जो है ना, मट्टी निकाल दी चारों तरफ से जो घेरे हुए थे। बाकी आगे मैं आपको दिखाता हूँ। और यहाँ से जो है कि ये व्यू देखे जी, ये देखें, ये काम तो इन्होंने बहुत ही अच्छा कर दिया। तो भैया ये देखें, ये देखें ये भी नुकसानदेह है। ये देखें सारा सीमेंट जो लगाई हुई है मजबूती के लिए वो निकल गई है, यहाँ से भी वो ज़ाहिर हो चुकी हैं, तो इसका तो कोई फ़ायदा ही नहीं है। बाकी अल्लाह पाक रहम करे, अपनी रहमत की बारिश हो। किसानों के देखे फसल कितने तैयार हो चुके हैं, कपास की फसल हो गई और उसके बाद जो है कि चावल की फसल होगी, वो भी धान की फसल भी तैयार हो चुकी है। और ये देखें ये भी गोल दायरा था, पानी इसके अंदर चला गया, ये भी गोल दायरा पानी इसके अंदर सब के अंदर। अभी इधर सारे गोल दायरे बने हुए थे, वो इन्होंने गलती करके नहीं निकाल दी। ये इनकी बहुत बड़ी गलती थी जिन्होंने ये बनाई है जी। ये देखें, ये किसी भी वक्त अभी अगर बारिश हुई तो गिर सकती हैं। अगर एक गिरेगा, क्योंकि पूरी जंजीर बनी हुई है, अगर एक गिरेगा तो सारी दीवारें गिर जाएंगी जी।
सबसे पहले जो है ये देखें लिंक रोड चौक पे देखें जी, ये दुकानें बनी हुई थी और वहाँ पे बर्फ़ की दुकान लगी हुई थी और जूस वगैरह हो गया। यहाँ पे पंक्चर साइकिल हो गई, गाड़ी, बड़ी गाड़ी जो भी है, तो पूरा जो है कि पानी में घेरी हुई है। तो हम आपको आज के इस व्लॉग में जो है कि गांव के व्यूज़ दिखाएंगे, गांव के माहौल दिखाएंगे कि बारिश के बाद गांव का सिचुएशन किस तरह से होता है जी। तो अभी चलेंगे जी, नमाज ज़ुहर अदा करेंगे और इंशाल्लाह ताला अभी तकरीबन 1:30 बजे का टाइम हो चुका है। तो शाम में भी आपको गांव का व्यू दिखाएंगे। अगर शहर जाना हुआ सिटी में तो वो भी आपको सिचुएशन दिखाएंगे कि हालिया बारिशों के बाद, यहाँ हर बारिश जब भी बारिश पड़ती है उसके बाद सिटी का माहौल किस तरह से होता है और गांव का माहौल किस तरह से होता है। आप ज़रूर देखें और अपने राय ज़रूर दें जी। तो बारिश के बाद गांव के हालात चेक करें जी। ये कच्चे रास्ते गांव के और पानी पानी है जी हर जगह। मौसम माशाल्लाह वीआईपी है, बेहतरीन हो चुकी है। ये देखे जी गांव के मनाजिर, और मौसम अभी बहुत ही बेहतरीन हो चुका है जी। ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और बादल अभी भी आसमान पे छाए हुए हैं जी। ये देखे जी पानी, और ये रास्ता है जी, रास्ता ज़मीन सारे एक हो चुके हैं जी पानी में।
तो आज का व्लॉग करते हैं यहीं पे ख़त्म। इसी के साथ मोहम्मद सुलेमान नवाब शाह व्लॉगर को दीजिए दिल से इजाज़त। अपनों मेरे अपनों के साथ रहें, अपनों में खुशियाँ बांटें। तो तमाम जल्द मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। आप सब दोस्तों की दुआओं की और सपोर्ट की ज़रूरत है। अल्लाह हाफिज़। खुद को कीमती बनाना है, दुनिया को दिखाना है।